जो प्रदेश में जाके अपनी पूरी रश करके आ जाते हैं, उनकी दुरुस्ती होती है और जो इसको संभाल लेते हैं ये साहूकार बन जाते हैं। उनकी कोई भगवान उसको जाने रिश्तेदार नाम बन जाए। यो सोता करना ये संतो यो सोता करना यो सोता करना ही संतो यो सोता करना। क्या दार्शनिक की साधना करता है धन प्राप्ति को उसके रूप में सब अर्थात दुनिया के होते हैं जो जगह जगह प्राप्त जैसा कि जान व्यवस्था उसकी खिचड़ी बनाकर और स्वयं भूमि बनकर चिंता के बोल कर जाओ देवनाथ होकर जाते हैं तो होता है पड़ता ना जाती जान से कुछ होते हैं। ये जैनी आप मुझे बहुत अच्छे लगते क्योंकि ये मुझे चाहते साथ में रह के 18वें श्लोक में स्पष्ट कर दिया है। ये ज्ञानी आत्मा है तो उदार यानी कति निर्मल आत्मा के समर्पित एवं कुर्बान है परमात्मा की। लेकिन ये मेरे अनुपमा गतियों मेरे से प्राप्त होने वाली अनुतम अश्रेष्ठ निष्कृष्ट गति मोक्ष में आश्रित है। ये अनुतम शब्द है, उत्तम माने अच्छा, अनुतम इसका जिसका जन्मना अंते ज्ञान माम पर बदले। ये ज्ञानी आत्मा ही अनेकों जन्मों में तो ऐसी कल्पना करते रहे नीचे की किसी अंत के समय में कोई ज्ञानी आत्मा मेरी कोई और वासु सहम आत्मा सुन जिन भी भक्तों के कपड़े आत्मा में सूख रहे हैं, इतना फूल का असर है, जिन भी भक्तों के बातों में सूख रहे हैं, उनसे भी अपने भगवान से ये आत्माएं शुक्र जनता भेज दिया उस आधार पर सब आखिरी के बस उस अच्छी बात को गलत बनाकर पेश किए गए कुछ मान लिया। अभी पता कर दिया है कि जो जिस परमात्मा की सत्ता सबके चक्रवर्ती सर्वव्यापक अनंत प्रमाण का स्वामी और जो ये बताए कि वो वासुदेव कुछ है यज्ञों में प्रतिष्ठित करके उसको मूल रूप में इस रूप में पूजा जाता है। वो सारी सृष्टि का रचनहार है और सबका पालन करता है, नाश करने वाला वही है केवल उसकी मुक्ति को। ये खुद गीता बोलने वाला कहता है कि शांति को सनातन परिणाम को प्राप्त हो। हमारी बात यहाँ पर अड़ी एक से बताने वाला एक मुद्रा राय आपको करोड़ों में मिलेगा। गर्क होता है कभी कड़ी पूरी हर तरह से इसको देने का उसको ज्ञान उसको पूरी भक्ति विधि उसके पास हो उसको गर्क इसको
casi de la